तो हेलो गाइस, तो आज हम बनाने वाले हैं, मतलब आज मेरा फर्स्ट डे है लॉकी क्राफ्ट। मैंने कल बहुत सारे वर्ल्ड क्रिएट किए थे। तो अभी जो मैंने ऐप यूज़ करा है उसका नाम है ग्लिप ऐप। तो आप इसको इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसने मेरा थोड़ा बहुत आपको ऐसा करेगा ही, मतलब कि आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कमेंट पर लिंक दे देंगे या फिर नहीं होगी तो आप ओके। चलो स्टार्ट करते हैं। तो क्रिएट करते हैं अपना सर्वाइवल वर्ल्ड। तो आज का हमारा चैलेंज है कि अगर मैंने एक भी बार बोला तो वीडियो एंड हो जाएगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ब्रेक। तो अभी इसमें 2 ही ब्रेक लेना चाहिए। तो ये चैलेंज भी उसमें 2 ब्रेक हम 2 ही ब्रेक ले सकते हैं। तो पहला ब्रेक मैंने गवा दिया है, बस 1 घंटा आधा घंटा बोल सकते हैं। तो आधा घंटा 1 घंटा अभी हम विलेज देखते हैं। तो पहले तो हमने बेसिक टूल तो बना लिए अपने, तो अभी हमको विलेज तो मिल नहीं रहा है। तो हम माइनिंग करना स्टार्ट करें। माइनिंग करेंगे, डीप डाउन करेंगे। पहले हम इधर से निकलते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये चैनल बहुत बढ़िया है। इस पर माइनक्राफ्ट की वीडियो रोज़, मतलब माइनक्राफ्ट की हम जल्दी माइनक्राफ्ट डाउनलोड कर लेंगे अपने इस फ़ोन में, एंड्रॉयड फ़ोन है। तो प्लीज़ बुरा मत मानना, लाइक कर देना। 10 ही लाइक आए मेरे चैनल पे या फिर 10 ही व्यूज़ आए, पर लाइक मत करना, लेकिन वीडियो तो देख कर जाना, ठीक है? वीडियो देख कर जाना। अभी हम बस 2 मिनट बचे हैं, उसके बाद हम नहीं बोल सकते। तो अभी हमको भूख भी लगी है, तो अभी हम खा लेते हैं। पहले अभी हम क्या करते हैं, एनिमल्स को मारते हैं पहले अभी मेरे को माइनक्राफ्ट खेले हुए 2 दिन हुए हैं, लेकिन मैंने कल डिलीट कर दी थी, तो आज डाउनलोड की है। तो इसका माँ है तो नहीं मारते। तो गाइस, तो अभी ये काव है ना, इसको मार देते हैं। अब हमारे पास 3 रो बीफ आ चुके हैं। मतलब आपको कल वीडियो मिल जाएगी, एक मस्त सी वीडियो कल, एक मस्त की मिट्स। अगर आप कमेंट करोगे ना जितने मिट्स, उतने सारे मिट्स हम कल करेंगे, अगर आप करोगे तो अभी डीप डाउन करते हैं, डीप डाउन माइनिंग करते हैं। तो चलो, हम नहीं बोल सकते, ब्रेक ख़त्म।
ब्रेक। तो गाइस अभी हम ब्रेक तो 2 ही बार ले सकते हैं, तो हमने ब्रेक ज़्यादा से ज़्यादा गवा दिए हैं। तो अभी हम बस इस सेकंड ब्रेक में ज़्यादा ब्रेक मतलब कि 1 घंटा ले सकते हैं, तो 1 घंटा बोलते हैं। तो पहले तो अभी हम नीचे जाते हैं। चलो आयरन का गोल है, आज गोल है हमारा आयरन का, तो ठीक है, गोल हमारा आयरन का। ठीक है, मैंने बोला था कि वीडियो एंड हो जाएगी, गोल का भी बोल दिया। अब वीडियो जब गोल मिल जाएगा तब वीडियो एंड। दोस्तों अभी नीचे माइनिंग करते हैं। ओ आयरन पहले ही मिल गया। तो गाइस अभी स्मेल्ट करना है बस, फिर हमको आयरन मिल गया। ओ कितना सारा। तो अभी मुझे ज़ॉम्बीज़ की वो आ रही है, मतलब देखो ज़ॉम्बीज़ की आवाज़ आ रही है, आप ध्यान से सुनो। देखो है ना। तो अभी हम आयरन स्मेल्ट करेंगे। तो आयरन स्मेल्ट करने के लिए तो 1-2 मिनट लगेंगे। तो बाय। अभी हम आपको मिलता है आयरन स्मेल्ट करने के बाद। एंड गोल इज कंप्लीट। देख सकते हैं हमारे पास आ चुका है। तो अभी आप देख साइड में हो जाओ। ये देखो गोल इज कंप्लीट। टाटा बाय बाय, सी बाय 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 बाय।